बच्चे को इमोशन होता है बहुत। इसके पीछे से वो क्या निकल रहा है, वो साफ करो। ये पीछे बकरी के क्या लगा हुआ है? इसके भी निकल रहा है अभी फास्ट। खुद प्यारे हैं बच्चे माशाल्लाह। इसका एक चीज में भूल गया। वो बाम जी तो अपने पास पड़ा नहीं इधर? इधर तो नहीं पड़ा है, वो दूध पड़ा था दोनों थनों से, पता नहीं क्यों हो गया। ये वही होता है ना, ये बोलते हैं वही होता है बकरी को। सुबह इसका सवेर उठा ना तो उस टाइम बच्चा नहीं दे रहा था, मैं फिर थोड़ा भी बोलते हैं ना बस भाग कर आता हूँ। माशाल्लाह। आज ये बकरा बहुत मसला थी, बड़ा वाला बकरी में बच्चा फंस गए थे।